हेलो। अगर आपका डॉक्टर आपको 5-6 छोटे मील्स लेने के लिए बोले तो डॉक्टर जल्दी से जल्दी चेंज कर लीजिए। 5-6 छोटे मील्स लेने से आपको एसिडिटी, डायबिटीज़, कॉन्स्टिपेशन, इंडाइजेशन, लो एनर्जी, बीपी, पिंपल्स, स्किन और ऐसी बहुत सी बीमारियां हो सकती हैं। ये जो 5-6 मील्स होते हैं इसी की वजह से पीसीओएस, इरेगुलर पीरियड, वाइट डिस्चार्ज और वेट लॉस भी हो जाता है कुछ केसेस में। और इस वेट लॉस के चक्कर में भी बहुत से लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता है। ऐसी बहुत सारी समस्याएं हो सकती हैं 5-6 मील्स लेने से। डॉक्टर्स एसिडिटी में वेट कम करने के लिए, पिंपल्स के इलाज के लिए, डायबिटीज़ के लिए मल्टीपल मील्स लेने के लिए बोलते हैं 5-6 मील्स, परंतु आज तक 5-6 मील लेकर एक भी आदमी ठीक नहीं हुआ। सबसे पहले बर्फ होना शुरू होता है। बर्फ हल्का हल्का मुंह से हवा निकलने लगती है और डकार आते हैं, गैस बनती है, इंडाइजेशन